देखो मूठी में दूध भरा है तो मूठी में चावल डाला है तो काटे खीर शाम को ना कोई बनी है किधर ही आओ हम खाना खा ए रोटी हम खा रहे थे तुम खा ले हम लोग तो खा चुके ना तो दो रोटी सब्जी खाई अब तू ही कहाँ खा लेगी आज ना हम तुम्हारे रहने दो, रख दो, मांगे तो मामा को दे देंगे। एक रोटी खा ले ना एक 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 तो सब्जी सब खा।